क्लाइंट ने मुझे रक्षाबंधन के लिए 20 फ्रेम का ऑर्डर दिया था। उस फ्रेम में उन्होंने 8 अलग-अलग कलर चूज़ किए हैं, 6 अलग-अलग कोट्स, 5 अलग-अलग बैकग्राउंड थीम चूज़ किए हैं। साथ ही साथ उन्होंने कौन सी फ्रेम में कौन से राइटिंग से लिखना है, वो भी कलर मेंशन किया है। तो आपने देखा ही होगा कि मेरा ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है। बस अब क्लाइंट फ़ोटोज़ सेंड कर दे और ये ऑर्डर जल्दी से कंप्लीट हो जाए।